Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhu Mandinita Nanda Sahoditam Sri Nanda Nanda Nagbandi Radhika Charano Dayam Gopijana Samayuktam Binda Vanamanuharam Vancha Kalpatar Vashaki Pasindu Bevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah Mukam Karoti Vachalam Pangum Langhaitagirim Yat Kipatamaham Vande Paramananda Madhavam Vrindavai Tulside Paipiyavai Keshava Sacham Shna Bhakti Pade Devi Svatavatvai Namo Namah Narayana Namaskritta Naranchaiva Narottamam Devim Sarasvatim Vyasam Tato Jayo Mudira Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagodvarana Deyam sada paribhavagnam avishtaduham Tethas padam siva virenchanutam saranyam Vitatiham ponotopal bhavadiputam Bande mahapurusate charuna ravindam Yat pada pallavana kachandamani chataya Bispurji takimapikavodushuadarshi Purnam ragra sasagra saramurti Sharadhika mai kada kivam shikarush. Sri Krishna Chaitanya Bhavanitananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Bhavanitananda Sri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Ajanulambita bhujo kanaka bodhato Sankirtanay kapitaro kamala yutaksho Visham baro dija baro jugadhar mapalo bande jagat priya karu karuna bhataro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Bandito Dibbarupam Bhakti Chamukti Chadada Sidimlam Avan Rupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Kauri nirantara vibhushi tobam bhagam Narayano priyamanango madapaharam Varanasi purapati bhajavishnatham Vagi sajusho badane Lakshmi jasya cha bhakshashi Jasya asti hidaya sambhid Vam Nishinga Maham Bhaje Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Kamadinam katina katidha palita durnirdeshasteisham jata maina karuna natrapa nopashanti
कामादीनां कति न कतिधा फलिता दुर्निर्देशः तेषां जाता महीन करुणा न त्रपानुपोषान्ति। गौड़ीय गोष्ठीपति श्रीशील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद परमहंस जगत गुरु जी ने बताए कृष्णेतर वस्तु संग्रह करना बद्ध जीवों का एक बीमारी है, मूल व्याधि है। गौड़ीय गोष्ठीपति श्रीशील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद परमहंस जगत गुरु जी ने बताएं कृष्णेतर विषय संग्रह करना बद्ध जीवों का एक क्रॉनिक डिजीज, मूल व्याधि। कृष्णेतर वस्तु मतलब जो कृष्ण सेवा का साथ जिसका कोई ताल्लुकात है नहीं। कृष्णेतर वस्तु मतलब जिन सब वस्तुओं का साथ कृष्ण भजन का कोई ताल्लुकात आपने जोड़ नहीं सका, इसका नाम है कृष्णेतर वस्तु। अपना भोग के लिए, अपना एंजॉयमेंट के लिए, मजा के लिए आपने संग्रह किया, ये एक बद्ध जीवों का मूल बीमारी है, क्रॉनिक डिजीज है। इससे छुटकारा पाना जरूरी है। भागवत जी महापुराण में बहुत सारे प्रमाण है। माता देवाहुति का साथ कपिल संवाद, कपिल जी महाराज जी का एक ही बात है। देवाहुति माता जी कह रही है कि मैं अपना इंद्रियोग्राम को संतुष्ट विधान करने के लिए सब कुछ दे दिया, जो कुछ डिमांड किया, जो कुछ भी मांगा है सब दिया, लेकिन आज तक भी इसका कोई शांति नहीं हुई। और मैं गिरते चली, प्रपन्न अंधम तमहा प्रभु, हे प्रभु मैं धीरे धीरे एकदम तमो अंधकार में गिरते जा रही हूँ, हमको बचाओ। रसामृत सिंधु से, भक्ति रसामृत सिंधु का एक प्रमाण इधर है जो हमने दोहराया श्लोक को। ये अपराध भंजन का एक श्लोक है, उससे उठाकर दिया है। रसामृत सिंधु में कोटेशन है, ये कामादीनाम कुति न कुतिधा पालिता दुर्निर्देशा। ये जो मेरा काम है, कामादीनाम कुति न कुतिधा पालिता, ये काम का जो डिमांड है, मैंने सब कुछ दिया, जितना भी दुर्निर्देशा जे एकदम भयंकर आदेश, जो आदेश को पालन करना उचित नहीं है, सब हमने दिया। दुर्निर्देशा, ये आदेश ऑथेंटिक नहीं है, शास्त्रों का मुताबिक नहीं है, सारे कुछ हमने दिया है। मेरा जो अंदर में काम पैदा हुई, कामादीनम कुति, वो काम का मैं गुलामी किया, मैं इंद्रियोग्राम का गुलामी किया, लेकिन फिर भी तेषाम जाता मोहि न करुणा न त्रपा न उपशांति। आज तक ये लोगों का कोई मेरा ऊपर कोई दया करुणा नहीं हुई, आज तक मेरा ऊपर कोई दया नहीं हुई। और ये लोगों का तेषाम जाता महीना करुणा न त्रपानो पशांति, मेरा ऊपर करुणा नहीं हुई,
और ऐसा हालत में मैं क्या कहाँ क्या करूँ, कहाँ जाऊँ। प्रभुपाद कह रहे हैं भगवत सेवा छोड़कर नित्य मंगल का कोई रास्ता नहीं है, भगवत सेवा छोड़कर। अब भगवत सेवा बोलने से भगवत तत्व का पूरा सेवा, भगवान का नाम धाम परिकर वैशिष्टो भक्तों सब, भगवान का भक्तों सारे, भगवत सेवा छोड़कर जीवों का कोई नित्य कल्याण का कोई रास्ता है ही नहीं। कृष्ण विमुख होकर कृष्ण भूली सही जीव अनादि बहिर्मुख, कृष्ण भूली सही जीव अनादि बहिर्मुख, अतएव माया तारी दे संसार आदि दुख। कृष्ण विमुख होने के कारण जीव परमात्मा विचार लेके, कृष्ण विमुख होने के कारण जीव परमात्मा का विचार लेके योग मार्ग में और फिर नहीं तो ब्रह्म विचार करने के ज्ञान मार्ग में, नहीं तो कर्मकांडी में दौड़ते रहता है। कर्मकांड मतलब है अमंगल। कर्मकांडों का माने, कर्मकांडों का माने है अमंगल। कर्मकांडों का माने है अमंगल, बंधन, मंगल कभी नहीं हो सकता। लेकिन भगवत सेवा साक्षात भगवान को प्रदान करता है, भगवत सेवा साक्षात भगवान का साथ भक्तों को जोड़ देता है। भगवत सेवा छोड़कर आत्मकल्याण का कोई दूसरा रास्ता नहीं है। ब्रह्मा से लेकर चेटी तक सारे अमंगल ही अमंगल है। आप ब्रह्म भुवना लोका पुनरावर्तिना अर्जुन है अर्जुन। ब्रह्मा से लेकर चेटी तक सारे अमंगल से भरपूर है। भगवत कथा श्रवण में रुचि का, भगवत कथा श्रवण में रुचि का अभाव होने से और कोई रास्ता खुला नहीं, क्योंकि भगवान के साथ नाता जोड़ने का एक ही रास्ता है, वो है ओरल रिसेप्शन, अप्राकृत शब्द ब्रह्म कानों के द्वारा ग्रहण करते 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 वो हमको सही मार्ग में प्रविष्ट करा दे। यथा यथा आत्मा परिमिज्यते अशौ मत्पुण्य गाथा सवनो विधाने तथा तथा पश्यति वस्तु सूक्ष्म चक्षुषैव अञ्जनो संप्रयुक्तम्। जैसा जैसा हरि कथा सुनते जाए सुनते चले और उतना ही अंदर का जो जितना सारे दुर्गंध दूषित विषय है सारे कटते चलेगा, अनर्थ हटते चलेगा। यथा यथा आत्मा परिमिज्यत अशौ मत्पुण्य गाथा सवनो विधानी तथा तथा पश्यति वस्तु सूक्ष्म चक्षुषैव अञ्जनो संप्रयुक्तम्। कोई रास्ता खुला नहीं है, एकमात्र भगवान का निजी जन, भगवान से अभिन्न गुरुपाद पद्मों का आंतरिक सेवा करते करते चरम मंगल का ओर जा सकता है। गुरुदेव तत्मा मतलब गुरुदेव और भगवान में समान विश्वास, समान श्रद्धा, विश्वास जो भगवान है वो गुरु है। गुरुदेव तत्मा होकर निष्कपट रूप से सेवा करते करते हम लोग संसार बंधन से मुक्त हो जाए। उसका बाद शुद्ध सेवा लाभ हो सकता है,
क्योंकि मुक्तो नहीं होने से बंधन दशा में सुष्ठु रूप से सेवा नहीं हो पाता। मुक्तो नहीं होने से संसार बंधन से माया का बंधन से मुक्त नहीं होने से कभी भी सुष्ठु सेवा होना संभव नहीं है। गुरुवानुगत्व में हम लोग को हर समय हर नाम हरि कीर्तन में लगे रहना चाहिए। नाम भजन ही प्रभुपाद कह रहे हैं, नाम भजन ही कृष्ण भजन, ये बातें हर वक्त याद रखना चाहिए। नाम भजन अल्टीमेटली नाम भजन ही कृष्ण भजन, ये बातें नहीं बोलना चाहिए। श्री हरिनाम सेवा के द्वारा, श्री हरिनाम सेवा के द्वारा सर्वसिद्धि होगा ही होगा। सर्वोच्च भगवत राज्यों का बातें, सर्वोच्च गोलोक धाम वृंदावन, सर्वोच्च भजन राज्यों का बातें एकमात्र श्री नाम भजन के द्वारा ही हृदय में प्रकटित होते हैं, दूसरा कोई रास्ता खुला नहीं है। तमाम दुनिया शालग्राम के द्वारा बादाम तोड़ने का आदर्श दिखा रहा है। तमाम दुनिया शालग्राम भगवान के द्वारा शालग्राम के द्वारा बादाम तोड़ने का एक आदर्श रख रहा है। पोपा जी ने कहानी बताए, एक पुजारी एक जमींदार का उधर तनखा लेके पूजा करते थे और जमींदार बाबू का एक पक्का नियम है कि रोज कुछ ना कुछ फल का साथ बादाम भी भोग लगाया करे। अब पुजारी मंदिर का दरवाजा बंद करके शालग्राम को एक पत्थर जैसा इस्तेमाल करके बादाम को तोड़ते और बादाम खाते थे और थोड़ा वो बादाम भोग में लगाते थे ऐसा करके। किसी एक दिन उसका हरकते पकड़ा गया और जमींदार बाबू ने उसको मंदिर से बाहर धक्के लगाकर बाहर कर दिया। वो बात कह रहे हैं श्री हरिगुरु वैष्णव के द्वारा, वो बात कह रहे हैं श्री हरिगुरु वैष्णव के द्वारा किसी प्रकार का अपना वांछा पूर्ति करना, अपना दुर्गंध दूषित कामना वासना की पूर्ति करना, कामिनी कांचन सम्मान लाभ पूजा प्रतिष्ठा नैव अभिलाष, जो लोग करता है गुरु वैष्णव का सेवा करने का बहाना लेकर गुरु जी का चेयर को, गुरु जी का आसन को छीनना चाहता है, जैसे पॉलिटिकल लेवल में चाहता है, ये विचार है शालग्राम के द्वारा बादाम तोड़ना। ये विचार है शालग्राम के द्वारा बादाम तोड़ने का विचार है। जो लोग से गीता श्रीमद् भागवत महापुराण आदि शास्त्रों का कथा धर्म विषयक धर्मों का रिलेटेड वक्तित्व प्रवचन धर्म ग्रंथ समूह पाठ करना, पुराण आदि कीर्तन करना, मंत्रों का व्यापार करना, मंत्रों बिक्री करना, ये जो इसी में लगे हुए हैं व प्रचार में जो लगे हुए हैं धोखेबाज, ये लोगों का तमाम जो भगवत सेवा का प्रसंग है वो कुछ नहीं है। ये एकमात्र शालग्राम के द्वारा बादाम तोड़ने का ही आदर्श है और कुछ नहीं है। भगवान का सामने धर्म और तो काम मोक्षो मुक्ति प्रार्थना करना
ये भी शालग्राम के द्वारा बादाम तोड़ने का ही आदर्श माना जाएगा। पिछले कई दिन से चर्चा हो रहा था उत्साह निष्ठा द्विजा तत्त कर्म प्रवर्तनात् भक्ति अनुकूल मात्रो कार्यरो शिकार भक्ति प्रतिकूल कार्यो वर्जन अंगीकार। अब अनुकूल कार्य बोलने गया रूप गोस्वामीपाद उपदेशा में तो लिखा उत्साह निश्चात द्विजात को तत्त्कर्म प्रवर्तनात् तत्त्कर्म प्रवर्तनात् मतलब उसी सब क्रियाकर्म को करते चलना प्रवर्तन करते चलना पालन करते चलना जिसमें भक्ति वृद्धि हो जाए जिसमें भक्ति वृद्धि हो जाए। अब इसको डायरेक्टली इनडायरेक्टली अन्वय व्यतिरिक्त रूप से अन्वय व्यतिरिक्त रूप से अगर विचार किया जाए तो अन्वय रूप में जो डायरेक्टली जो कुछ विषय है वो हमने चर्चा किया और व्यतिरिक्त रूप में भी विचार है जो निषेध उचित नहीं है। सद्धर्म किसको बोले जाता है इसका बारे में भी मैंने चर्चा की काल या पहले। जहां अन्नाभिलाष है तहां सद्धर्म का कोई सद्धर्म पालन का कोई क्वेश्चन ही पैदा नहीं होता। अन्नाभिलाषित शून्यम ज्ञान कर्मादि अनावृतम अनुकूलन कृष्णानुशीलन भक्तिरुत्तम ये हमने सीखा है रूप गोस्वामीपाद जी ने लिखा है। और शुद्ध भक्ति का लक्षण सद्धर्म शुद्ध भक्ति का लक्षण शुद्ध भक्ति का लक्षण रूप शुद्ध भक्ति का लक्षण रूप शुद्ध भक्ति का लक्षण रूप ये सद्धर्म जब तक हृदय में पैदा नहीं हो रहा है। जो लोग सेल्फ इंक्वायरी आत्म जिज्ञासु शुद्ध भक्ति का लक्षण ये सद्धर्म जब तक आत्म जिज्ञासु कोई व्यक्ति का अंदर में स्पष्ट रूप में उदित नहीं हो जाए नहीं होता है तब तक जिज्ञासु का हृदय अंधकार में आवृत रहता है। वो व्यक्ति शुद्ध भक्ति किसको बोला जाता है ये कभी भी जान नहीं सकता। ध्यान दे इस बात पर भक्ति में ठाकुर जी ने कह रहे हैं ये शुद्ध भक्ति ये जो अन्नाभिलाषित शून्यम ज्ञान कर्मादि अनावृतम अनुकूलन कृष्णानुशीलन भक्तिरुत्तमा ये जो शुद्ध भक्ति का लक्षण ये जो सद्धर्म जब तक कोई आत्म जिज्ञासु का हृदय में स्पष्ट रूप में उदित ना हो जाए तब तक जिज्ञासु का हृदय अंधकार में आवृत रहता है अंधेरा में रहता है। वो व्यक्ति अंधेरा में रहता है। वो व्यक्ति शुद्ध भक्ति किसको बोला जाए वो व्यक्ति शुद्ध भक्ति क्या है ये जान नहीं पाता अपना विचार का ऊपर अपना मनमानी विचार को ऊपर भरोसा रखने से अमिश्रा अनएलॉयड शुद्ध भक्ति इनके हृदय में कभी भी उदय होना संभव नहीं होगी। बहुत सारे पंडित अभिमान रखने वाले व्यक्ति भक्तिमठोर कह रहे हैं बहुत सारे पंडित अभिमानी व्यक्ति ये लोगों का विचार है हम लोग अपना बुद्धि और विद्या का बल का ऊपर भरोसा रख के भक्ति का स्वरूप भगवान का स्वरूप हम जान लेंगे। हम खुद पंडित हैं इतना पढ़ा लिखा है बहुत सारे पंडित का ये विचार है।
बहुत सारे पंडित ऐसा है, वो लोग का विचार ऐसा है, वो लोग सोचता है कि हमारा बुद्धि है, बुद्धि बल विद्या बल के द्वारा हम समझ लेंगे भक्ति का स्वरूप, भगवान का स्वरूप। लेकिन वस्तुतः कोई भी व्यक्ति ज्ञान मिश्रा भक्ति को, कोई वह कर्म मिश्रा भक्ति को भक्ति बोल के वंचित हो जाता है। बहुत सारे ऐसा आदमी हैं जो ज्ञान मिश्रा भक्ति को, ज्ञान मिश्रा भक्ति को कर्म मिश्रा भक्ति को भक्ति समझकर वंचित हो जाता है। ये लोगों का हृदय में इतना अहंकार है, ये लोगों का हृदय में इतना अहंकार है, ये लोगों का हृदय में इतना इतना ज्यादा अहंकार है कि यदि अगर चैतन्य चैतामितों का कोई अर्थ हो ये लोगों को सुनाया जाए तो ये लोग कहता है, ये लोगों का कहना है, अरे महाराज हर व्यक्ति अपना अपना मत को, विचार को अच्छा रूप से उपस्थापन करना चाहता है। ये लोग इतना बड़ा दाम्भिक है, ये लोग इतना बड़ा दाम्भिक है कि यदि अगर चैतन्य चैतामितों का ये विशुद्ध विचार इन लोगों को सुनाया जाए तो ये लोग कहते हैं हर आदमी अपना अपना विचार को सही ढंग से उपस्थापन करना चाहता है। यहां तक कि ये पंडित लोग का इतना हिम्मत है, इतना बड़ा हिम्मत है, वो कहते हैं अरे चैतन्य चैतन्य तो क्या रखा है, चैतन्य भागवत चैतन्य जी से कुछ नहीं रखा है, ये तो बंगला प्यार है, बहुत इजी है। परम पूज्य माधव गोस्वामी महाराज को, परम पूज्य माधव गोस्वामी महाराज को एक पंडित ने भाटनगर बोल के एक जगह है, इच्छापुर बोल के कोई जगह है, वहाँ श्यामनगर या इच्छापुर, वहाँ एक पंडित पंचानन, इन्होंने सिला माधव गोस्वामी महाराज को बताया ये चैतन्य चैतन्य में तो चैतन्य भक्त क्या रखा है, कुछ नहीं है इसमें, तो कुछ भी नहीं है, ये तो प्यार है, बहुत सीजी है, बच्चा भी जानता है। माधव गोस्वामी महाराज हैरान हो गया, इतना अहंकार है, इतना अभिमान है, इतना अहंकार है कि ये चैतन्य चरितामृतों का ऑथेंटिसिटी ये मानने के लिए तैयारी नहीं है। तो बहुत सारे पंडित ऐसा है कि ये ज्ञान मिश्रा भक्ति या कर्म मिश्रा भक्ति इसको भक्ति समझकर वंचित हो जाता है, ये लोग का इतना बड़ा अभिमान है, ये चैतन्य चैतन्य तो चैतन्य भागवत को भी उपेक्षा करना चाहता है, इसमें कुछ क्या रखा है इसमें, और यहाँ तक कह देता है कि हर आदमी अपना अपना विचार को सही ढंग से उपस्थापन स्थापित करने का प्रयास करते हैं। क्या दरकार है चैतन्य चैतन्य को विचार हम गौण करें, ये तो आपका मसला है, ये तो आपका मामला है, आपका संप्रदाय का है, चैतन्य चैतन्य का अर्थ लेना क्या जरूरी है, क्या है, क्यों हम लेंगे, ये आपका संप्रदाय का मसला है, मामला है। इतना अभिमान है, इतना अहंकार है, इतना अभिमान है, ये सब व्यक्ति जो है ये लोगों का जिंदगी में सद्धर्म परीक्षा, ध्यान दे इस बात पर, ये लोगों का जिंदगी में, ये लोगों का जिंदगी में सद्धर्म परीक्षा अर्थात सद्धर्म जानने का कोई इच्छा नहीं रहने का कारण सद्धर्मों के साथ इसका संबंध होना संभव नहीं।
ये सब लोगों का, ये सब लोगों का हृदय में सद्धर्म जानने का कोई इच्छा ही नहीं बचा है। मतलब सद्धर्म जानने का कोई चेष्टा ही नहीं है, इसीलिए सद्धर्म के साथ ये लोगों का कोई संबंध नहीं बन सका। मतलब ये है कि ये लोग, मतलब ये है कि ये लोग अपना अपना स्वस्वकृतो नवीन प्रणाली, न्यू वे ऑफ भजन, नवीन प्रणाली, ये लोग नया नया रास्ता खोल देता है, ए लाइन ऑफ न्यू थॉट्स, अपना भावना का एक न्यू लाइन, नया प्रणाली पंथा खोल देते हैं। और कभी भी ये लोगों का साथ शुद्ध भक्ति का संबंध नहीं बन सकता है। मतलब शुद्ध भक्ति क्या चीज है, ये लोग कभी भी आस्वादन नहीं कर सकता। जैसे श्रील सर्वम भट्टाचार्य का बातें हमने उठाए, श्रील सर्वम भट्टाचार्य जो किसी भी हालत से, श्रील सर्वम भट्टाचार्य जो किसी भी हालत से मानने के लिए तैयार नहीं था, जब भगवान का स्वरूप है, भगवान का नित्य स्वरूप है, नित्य सेवा, भगवान आनंदमय है, ये मानने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन श्रीमान महाप्रभु का कृपा के द्वारा बाद में आगे चल के ये तो महाप्रभु का चमत्कार है जो दिखाया है, ये तो नहीं संभव। सार्वभौम भट्टाचार्य जो लाभ पूजा प्रतिष्ठा का हिमालय के ऊपर बैठा हुआ है, हर वक्त इनके जिंदगी में यही प्रयास प्रचेष्टा बने रहा पूरा जिंदगी कि कौन मेरे को कितना सम्मान दे। पूरा भारत में उसका सम्मान था, ये लोग का विचार यही था जे मेरा ऊपर कोई नहीं हो सकता, मेरा ऊपर कोई नहीं हो सकता, मैं जो कहता हूँ यही फाइनल है, मेरा मत का ऊपर कोई टिप्पणी करने वाले, बहस करने वाले पैदा ही नहीं हुआ। ऐसा विचार रखते हुए सर्वम भट्टाचार्य इतना अभिमानी है, इतना अभिमान है, इतना अहंकार है, ये महाप्रभु के साथ बहस शुरू किया, ये भी मानने के लिए तैयार नहीं था। बाद में ये तो महाप्रभु का कृपा का चमत्कार है, इन्होंने मानने के लिए मजबूर हो गया कि भक्ति सबसे ऊपर है। अब जब परिवर्तन हो गया हृदय का, तो सर्वम भट्टाचार्य जो रो रहा है प्रभु के सामने, प्रभु मैंने कितना गलती किया, जिंदगी का सारे जिंदगी हमने गंवा दिया ऐसा फालतू मायावाद विचार में। सर्वम भट्टाचार्य जो मायावादी हैं, पहले मायावादी था, बाद में परिवर्तन हो गया और लिखना शुरू कर दिया, स्तुति शुरू कर दिया, वैराग्य विद्या निज भक्ति योगो शिक्षार्थमेक पुरुषो पुराणो श्री चैतन्य हैं श्री कृष्ण चैतन्य शरीरधारी कृपां बुधिर यस्तमहं प्रपद्ये, ये बोलना शुरू कर दिया। मतलब इसका हृदय शुद्ध भक्ति क्या है ये समझ गया, पहले मायावादी था, ये महाप्रभु का कृपा के द्वारा संभव हुआ। तो ये जो मायावादी लोग है, पंडित है, कर्मकांडी है, या तो ज्ञान मिश्रा भक्ति को मानते हैं, कर्म मिश्रा भक्ति को मानने वाले, या तो कर्मकांडी है टोटल, ये लोग अपना अपना विचार के अनुसार नया एक पद्धति शुरू कर देता है, इसके द्वारा ये शुद्ध भक्ति का आस्वादन कभी भी, ये शुद्ध भक्ति का आस्वादन कभी भी
शुद्ध भक्ति का साधन कभी भी नहीं कर सकता है, संभव नहीं है। वैराग्य जब तक भगवान गुरु वैष्णव का सेवा का विचार के ऊपर प्रतिष्ठित है, वैराग्य जब तक भगवान गुरु वैष्णव का सेवा को ऊपर आधारित है तब तक ये विद्या है। जब तक हमारा वैराग्य गुरु वैष्णव भगवान का सेवा का ऊपर प्रतिष्ठित है तब तक ये वैराग्य विद्या है। और जब तक हमारा वैराग्यों का साथ भगवान गुरु वैष्णव का सेवा का कोई ताल्लुकात नहीं है तो इसका नाम है अविद्या। इसीलिए सर्वमूर्ति जज ने बताया था वैराग्य विद्या, वैराग्य विद्या बन जाता है, वैराग्य विद्या, वैराग्य विद्या निज भक्ति योग। अपना भक्ति योग कैसा है सिखाने के लिए साक्षात श्री कृष्ण भगवान श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु का रूप लेकर आया है, ये स्वयं सर्वम भट्टाचार्य जो स्वीकार किया, मानने के लिए मजबूर हो गया हर हालत में। भगवान श्री कृष्ण गुरु वैष्णव भगवान श्री कृष्ण का उद्देश्य, कृष्ण उद्देश्य लेकर भोग त्याग कृष्ण तीर्थ वास एकादशी व्रत वैष्णव और तुलसी आदि पूजा ये अनुकूल हो सकता है। तत्त कर्म प्रवर्तन यह अनुकूल, कृष्ण उद्देश्य भोग त्याग कृष्ण के लिए, कृष्ण को संतुष्ट विधान करने के लिए कृष्ण उद्देश्य भोक्त है, कृष्ण तीर्थ में बास अथवा भगवान का तीर्थ स्थान में बास एकादशी आदि व्रत पालन करना वैष्णव तुलसी आदि पूजन करना ये भक्ति का अनुकूल है। श्रील सच्चिदानंद भक्ति में ठाकुर जी ने सिखाया भक्ति अनुकूल मात्रो कार्य जो शिकार, भक्ति अनुकूल मात्रो कार्य जो शिकार, भक्ति प्रतिकूल भाव वर्जन अंगीकार। भक्ति में ठाकुर जी ने सिखाया भक्ति अनुकूल मात्र कार्य शिकार, भक्ति प्रतिकूल कार्य वर्जन अंगीकार, अन्वय और व्यतिरिक्त रूप में। तो कृष्णार्थे अखिल चेष्टा, कृष्णार्थे अखिल चेष्टा माना मतलब मेरा विवेक वैराग्य जो कुछ भी है वो कृष्ण को संतुष्ट विधान करने के लिए, यहाँ तक कि कृष्ण तीर्थे हम जो नवद्वीप गोद्रुम में रहता, मेरा गोद्रुम में रहना, मेरा वृंदावन में रहना, ये सब कृष्ण तीर्थों में वास करना ये भी एक साधन अंग है। ये जो कृष्ण तीर्थों में वास करना, कृष्ण तीर्थ में वास करना ये भी एक साधन अंग हो। कृष्ण तीर्थ में वास ये भी एक साधन अंग है, कृष्ण तीर्थ में वास ये भी साधन अंग है। जैसे कि दारू अपना अपना रस का, अपना अपना रुचि, अपना अपना रस का रुचि का अनुसार कोई द्वारका में रहे, कोई मथुरा में रहे, गंगा तीर में रहे, प्रभु का लीलास्थली नवद्वीप में रहे, ये महाप्रभु का प्रभु का लीलास्थान में वास करने से भगवान का जो याद है हर वक्त भगवान का साथ नाता जोड़ के
रहना जरूरी है, कभी भूल ना जाए, कभी भूल ना जाए। भूलने से ये अभक्ति हो जाता है। भगवान को याद रखना ये जरूरी है, भगवान को याद रखना जरूरी है। तो हर वक्त भगवान को याद करने के लिए, भगवान का साथ संबंध जोड़ने के लिए अगर धाम में रहो, लीला स्थली में रहो, ये बड़ा अच्छा बात है। क्योंकि ये भागवत जी महापुराण का सिद्धांत तो है, अविश्रुति कृष्ण पदार बिंदयोर, अविश्रुति भगवान को भूलना नहीं चाहिए, अविश्रुति कृष्ण पदार बिंदयोर क्षिणोति अभद्राणी चाशंग तनोति शतस्व शुद्धिम परमार्थ भक्तिम ज्ञानंच विज्ञान विराग युक्तम। और भी बहुत सारे प्रमाण हैं, सततम स्मर्तव्य विष्णु विस्मर्तव्य न जात उचित, सततम स्मर्तव्यम विष्णु विस्मर्तव्यम न जात उचित। भगवान को हर वक्त याद रखना ये विधि है, भगवान को कभी भी नहीं बोलना ये निषेध है। तो फिर कृष्ण तीर्थ में वास करने ये भी एक साधन अंग होता है। जीवन में समग्र जीवन में समस्त व्यवहार, जीवन में ध्यान दे, जीवन में समस्त लोग व्यवहार या तो कोई भी व्यवहार, ध्यान दे इस बात पर, जिंदगी में तमाम व्यवहार जो है, पैसे बाहर जाना पड़ेगा वहाँ एक लोग व्यवहार रहता है, अंदर में घर का अंदर में स्त्री का साथ व्यवहार, बच्चा का साथ व्यवहार, लड़का का साथ लड़की का साथ व्यवहार, माताजी का साथ पिताजी का साथ व्यवहार, ये जीवन में व्यवहार ये तो रहेगा ही रहेगा, ये तो रहेगा। परमंश जो है बहुत ऊंचा, ये लोग का लोग व्यवहार या तो सांसारिक व्यवहार कुछ नहीं रह सकता है, कुछ नहीं रह सकता है। जिंदगी में हर किस्म का व्यवहार में भक्ति साधन का अनुकूल विचार करके करना। जैसे पैसा कमाना, ये भी इसके लिए बाहर जाना पड़ेगा, लोगों के साथ लोग व्यवहार रहेगा, बातें करना पड़ेगा, सब कुछ। तो जिंदगी में हर किस्म का व्यवहार में हर वक्त चिंता करके भक्ति साधन का अनुकूल जो विचार है और तो स्वीकार करना। अधिक ज्यादा अगर स्वीकार करने का कोशिश करे, ज्यादा अगर स्वीकार करने का कोशिश करे तो भक्ति लोप हो जाता, भक्ति नाश हो जाता है। जितना जरूरी है, कृष्णार्थे अखिल चेष्टितम्, जितना जरूरी है, जावद अर्थो प्रयोजनम्, जितना जरूरी है, जावद अर्थो प्रयोजनम्, जितना जरूरी है उतना ही करना आवश्यक, जितना जरूरी है उतना ही स्वीकार करना। अगर कोई कहे जितना जरूरी है उतना भी नहीं करेंगे हम, अगर कोई कहे जो जितना जरूरी है, जरूरत से ज़्यादा तो नहीं करेंगे, वो तो ठीक है, लेकिन जितना जरूरी है वो भी हम नहीं करेंगे, हम ज़्यादा खाएंगे पिएंगे नहीं, अच्छा जगह सोएंगे नहीं, कुछ नहीं करेंगे, तो आपका ड्राई सूखा वैराग्य बन जाएगा, क्योंकि शास्त्रों का निषेध है, शास्त्रों का निषेध है। ज़्यादा आशा करने से भक्ति लोप होता है। जितना जरूरी है, जावद अर्थ प्रयोजनम, ये अगर स्वीकार ना करे, जावद अर्थ प्रयोजनम,
जितना जरूरी है उतना स्वीकार करे, उतना ही लोग व्यवहार, उतना ही पैसा, उतना ही संबंध, उतना ही जरूरत का सामान को स्वीकार करे तो उतना अच्छा है। लेकिन जरूरत से नीचे, लेकिन जरूरत से नीचे अगर आप आना चाहते हो तो इसमें भक्ति साधन में न्यूनता, आपका भक्ति साधन में सर्वनाश उपस्थित हो जाएगा। भक्ति साधन में न्यूनता, आई बात समझ में? जावद अर्थ प्रयोजनों में तो ठीक है, शास्त्रों का विचार है, लेकिन जावद अर्थो प्रयोजनों में ये तो हमने स्वीकार नहीं किया। उल्टा जितना प्रयोजन हमने स्वीकार नहीं किया, उल्टा जितना जरूरी है उससे अपना प्रयोजन जो है, अपना जो जरूरी है जो वस्तु, उसको घटा दिया, इसमें आपका भक्ति का नाश हो सकता है, भक्ति साधन में न्यूनता हो जाएगा। और श्री हरिवासर, श्री हरिवासर अर्थात श्री हरिवासर अर्थात एकादशी आदि, जन्माष्टमी आदि, ये हरिवासर का सम्मान करना, पूरा सम्मान के साथ इसका पालन करना, क्योंकि हरिवासर का सम्मान करने से, हरिवासर का सम्मान करने से भक्ति वृद्धि होती है। हरिवासर का सम्मान करने से तमाम भक्ति पोषक, तमाम भक्ति पोषक अभ्यास बन जाता है। याद है कीर्तन भक्तिमय ठाकुर जी ने लिखा है, हैं? श्रीहरि कीर्तन हरि कीर्तन विलास, ये है। और दूसरा कीर्तन में है, भक्त सेवा परम सिद्धि, हैं? प्रेम लती कर मूल, भक्त सेवा परम सिद्धि, प्रेम लती कर मूल, भक्त सेवा परम सिद्धि, प्रेम लतीवा। और फिर कीर्तन हरिवासर तिथि के द्वारा भक्ति वृद्धि होती, वृद्धि होती है भक्ति। तो फिर हरिवासर का सम्मान करना, हरिवासर का सम्मान करने से, पालन करने से भक्ति पोषक अभ्यास बन जाता है। तमाम किस्म का भोग परित्यक पूर्वक एक पक्ष काल का अंदर में एक दिन भोजन अभ्यास करते करते, एक दिन फल मूल आदि भोजन अभ्यास करते करते निरंतर भजन अभ्यास बन जाता है। अल्टीमेटली निरंतर भजन अभ्यास बन जाता है। और दस किस्म का विषय है, दस किस्म का विषय चार्ट किया, प्रभुपाद जी ने भी चार्ट कर दिया एक कागज में, गौड़िया में आता है, दस किस्म का चार्ट है, इसमें भक्ति का अनुकूल हो जाएगा। जैसे धात्री असत्य तुलसी गो ब्राह्मण वैष्णव ये लोग का पूजा करना, ये मनुष्यों का समस्त किस्म का पाप को हरण करने वाले, जगत उन्नति साधक बोल के ये सारे क्रियाक्रम जो है इसके द्वारा भगवान का प्रीति संतुष्टि विधान किया जा सकता है, भगवान का संतुष्टि विधान किया जा सकता है। गुरुचरण आश्रय से लेकर, गुरुचरण आश्रय से लेकर जो दस किस्म का
गुरुचरण आश्रय से लेकर दस किस्म का जो भजन अंगो हमने दिखाया ग्रंथों में, ये दस भजन अंगो श्री हरि भजन का लिए, हरि भजन का लिए प्रारंभ रूप कार्य, इट्स अ प्रिलिमिनरी एक्शन टू बी टेकन। दस किस्म का, ये दस किस्म का भक्ति अंगो गुरुचरण आश्रय से लेकर हरि भजन का प्रारंभ स्टार्टिंग पॉइंट। जो लोग ये दस अंगों को इग्नोर करता है, उपेक्षा करता है, इन लोगों के लिए हरि भजन करना संभव नहीं है। जो लोग ये दस अंगों को उपेक्षा करता है, ये लोगों का भजन और भगवत प्राप्ति होना बड़ा कठिन है, संभव ही नहीं है। अतः भजन प्रयासी व्यक्ति आदौ एट ऑल श्री गुरुवार गुरुपदाश्रय से लेकर गुरुपदाश्रय करके दीक्षा शिक्षा गुरु सेवा करते रहे, ये जरूरी है। साधुगणों का जो चरित्र है, निर्मल चरित्र अनुसरण, साधुगणों का जो निर्मल चरित्र का अनुसरण, साधुगणों का निर्मल चरित्र का अनुसरण, वो साधुगणों का सिद्धांत शिक्षा करना जरूरी है। अपना जिंदगी को कृष्णमय, अपना जिंदगी को कृष्णमय, अपना जिंदगी को कृष्णमय बनाने के लिए कृष्ण तीर्थ स्थले वास करके कृष्ण का उद्देश्य में अपना जितना सुख भोग है, सुख भोग करने का जो विषय है, ये सारे त्याग कर दे, त्याग कर देना जरूरी है। व्यावहारिक कार्यों में भक्ति अनुकूल भगवत संसार जैसे चल सके, व्यावहारिक कार्यों के द्वारा, व्यावहारिक कार्यों के द्वारा भक्ति अनुकूल भगवत संसार निर्वाह हो, आराम से हो जाए, ये ठीक है। इतना अर्थो स्वीकार करना जरूरी है। भक्ति अभ्यास का अंदर में हरिवासर जन्म कृष्ण जन्म जयंती इत्यादि कृष्ण व्रतों भी गिनती में आता है, गिनती में आता है। भगवत विभूतिमय संसार, भगवत विभूतिमय, भगवत विभूतिमय संसार गौरव का स्थिति के लिए असत्य आदि का सम्मान करना, असत्य धात्री तुलसी गो ब्राह्मण वैष्णव सम्मान करना, ये दस किस्म का अन्याय विधि पालन करना जरूरी है, अन्याय है। इसका साथ बाकी विधि का बारे में हम चर्चा करें, इसका साथ अर्थात कर्म प्रवर्तन विचार के साथ ये दस किस्म का व्यतिरिक विधि पालन नहीं करने से कदापि भक्ति साधन हो नहीं सकता, भक्ति साधन स्थिर नहीं सकता, नहीं रह सकता। मायावादी और नास्तिक गणों का संग त्याग करना जरूरी है, चाहे वो पिता हो भाई बंधु हो, चाहे वो पिता हो भाई बंधु हो कोई भी हो, चाहे वो पिता हो भाई बंधु हो कोई भी हो, लेकिन किसी भी हालत से ये भगवत बहिर्मुख व्यक्तिगणों का संग नहीं करना, मायावादी और नस्तिकगणों का संग त्याग करना जरूरी है। और
व्यावहारिक जो कार्य जो है इन लोगों के साथ करना निश्चित है। भगवत बहिर्मुख व्यक्तिगणों के साथ संगो करना जरूरी नहीं है, सिर्फ व्यावहारिक कार्यों में थोड़ा लिंक रखना जरूरी है। व्यावहारिक कार्यों में इन लोगों के साथ सम्मिलन होना जरूरी है। ऐसे तो अंदर से इसका साथ संग करना, ऐसे तो अंदर से इसका संग करना, इन लोगों का संग करना जरूरी है नहीं। जैसे पिता माता भाई बंधु, भक्तिविनोद ठाकुर जी ने यहाँ तक भी लिखा है दूसरा आर्टिकल में, जो अगर अपना पत्नी, अपना पति देवता, या तो अपना पत्नी या तो भाई बंधु पिता माता कोई भी हमारा भक्ति का खिलाफ है, भक्ति का खिलाफ है, तो बहुत केयरफुली वेरी टैक्टफुली ये व्यावहारिक संबंधों को थोड़ा बहुत रखना, बाकी अंदर से इसका साथ संबंधों काट देना, संबंध रखना जरूरी नहीं है। जावद अर्थ प्रयोजनम, स्त्री का साथ जितना जरूरी है दो शब्द कह दिया, बाकी अगर प्रतिकूल है, भगवान भक्ति का बिल्कुल खिलाफ है, गुरु वैष्णव को अपमान करने वाली है, ते लोगों का साथ संबंध रखना उचित नहीं है। जितना जरूरी है इन लोगों के साथ कार्यों का अनुष्ठान करना, मतलब जो का जरूरी है उतना तक करना, बाकी नहीं करना। कार्य हो जाने का बाद इन लोगों के साथ कोई व्यवहार नहीं रखना। कृष्ण भक्तु का स्वरूप, कृष्ण भक्ति का स्वरूप व्यवहार, कृष्ण भक्ति का स्वरूप जिन लोगों का चित्त में उदित हुआ नहीं, कृष्ण भक्ति का स्वरूप क्या है, भगवान का साथ प्रीति संबंध है। कृष्ण भक्ति का स्वरूप जे लोगों का चित्त में उदित अभी तक हो नहीं पाया, ये लोग ज्ञान कर्मों का आश्रय लेके हर वक्त अभिमान प्रकाश करने वाले हैं, अतः ये लोग ही भगवत बहिर्मुख। बहुदेव छवि, मतलब एक कोई आदमी ऐसा भी हो सकता, काली जी को पूजा करे, शंकर को पूजा करे, गणपति पूजा करे, सूर्योदय पूजा करे, बहुदेव से भी बहु देवता को सेवा करने वाले जो धर्मी हैं, और फिर निर्भेद ब्रह्म जिज्ञासु मायावादी और वेद शास्त्रों का विरोधी नास्तिक, ये सारे जो है भगवत बहिर्मुख है, ये लोग भगवत बहिर्मुख है, अतः ये लोग का साथ संगो संबंधो रखना उचित नहीं। तत्तत्कर्म प्रवर्तनात् का अंदर में डायरेक्टली अर्थात अन्य रूप से मैंने बहुत सी बताया, अभी व्यतिरिक रूप में जा जो उचित नहीं है, जो शुद्ध भक्ति के खिलाफ है, इसको भी बताएं। तो तत्कर्म प्रवर्तनात् बोलने से कोई अगर अनुकूल कहे, प्रतिकूल को छोड़ दिया, तो इसका जितना भी भक्ति है सब नाश होने वाला, खत्म हो जाएगी। बहु शिष्यों करना निषेध है, बहु शास्त्रों अभ्यास पाठ करना निषेध है, बहुत कारण है। बहु शिष्यों अगर करने जाए, बहु शिष्यों अगर करने जाए तो इसका लिए खतरा हो सकता, भयंकर।
बहु शिष्य नहीं करना। अगर शिष्य बनाने का हिम्मत ही नहीं है, अगर हम खुद शिष्य नहीं बन पाया तो हमको शिष्य बनाना उचित नहीं है। अगर हम खुद शिष्य नहीं बन सका, मतलब गुरु वैष्णव का आदेश निर्देश को पालन नहीं कर सका, तो मेरा दीक्षा देने का कोई अधिकार है नहीं। माताजियों का दीक्षा देने का अधिकार नहीं है। शूद्रो और द्विज बंधु सारे हमने चर्चा किया है पहले। शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का श्रद्धा का उदय नहीं हुई, ऐसा लोग को शिष्य करना जरूरी नहीं है। ध्यान दे इस बात पर, क्योंकि उल्टा विचार आ सकता है। शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का श्रद्धा का उदय हुआ नहीं अभी तक, ऐसा मापिक लोगों को शिष्य करना उचित नहीं। अगर करे तो वर्तमान जो अवस्था है, अगर करे तो वर्तमान जो अवस्था दिखाई पड़ रहा है, यही होना ही है। शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का श्रद्धा नहीं है, विश्वास नहीं है, ऐसा मापी कोई आदमी को शिष्य बनाना उचित नहीं है। आप सोचो, ये विचार करने जाए तो किसी को दिखाई ही नहीं मिलेगी। आई बात समझ में? हमने नाम अपराध का विषय में चर्चा करते हुए ये बताया था, अश्रद्धावान थूक, बहुत ध्यान से सुने, अश्रद्धावान जिसका अंदर में श्रद्धा नहीं है, अश्रद्धावान व्यक्तियों को हरिनाम उपदेश करना एक नाम अपराध का अंदर गिनती में आता है। अब ये प्रश्न आता है, अगर श्रद्धा नहीं है तो इसको हरिनाम देना उचित नहीं है। तो हरिदास ठाकुर, नित्यानंद प्रभु और श्री गौरंग मापू का आदेश लेकर घर घर में जाकर हरिनाम उपदेश की, और दक्षिण भारत का जो विषय है, कुर्म विप्रो बोलो, कुष्ठी विप्रो, वहाँ भी महाप्रभु ये आदेश दिया है, जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, अमार आज्ञा गुरु होइया तारो ये देश। अमार आज्ञा गुरु होइया तारो ये देश तो ठीक है, हमारा ये आज्ञा है तुम गुरु हो जाओ। महाप्रभु ने शक्ति संचारित की, महाप्रभु जी ने शक्ति संचारित की और ये आदेश की, हमारा ये आज्ञा है तुम गुरु बन जाओ, हमारा गए गुरु होइया गुरु हो जाओ, गुरु लघु नहीं रहना, माया का सागर में नहीं रहना। यहाँ बताया जो अमार आज्ञाएं गुरु हैया तारो ये देश, अमार आज्ञाएं या हमारा आज्ञा है गुरु बन जाओ पहले, लघु स्टेज में रहते समय किसी का दीक्षा देने का अधिकारी नहीं है। हरिभक्ति विलास में इस विषय में बहुत सारी चर्चा हुआ है। मैंने श्रीमद् भगवद गीता का 18 अध्याय का चर्चा करते समय 76-78 इत्यादि श्लोकों का बहुत लंबे समय तक चर्चा की। अभी महाप्रभु आदेश दे रहा है, हमारा आज्ञाएं गुरु है या तारो है देश, जब आज्ञा दे रहे हैं गुरु वैष्णव भगवान जब किसी को आदेश देता है तो ये समझ लेना ये आदेश का साथ शक्ति भी जोड़ दिया। गुरु वैष्णव भगवान जिसको किसी विषय में आदेश करे ये करो, तो यूं समझ लेना ये आदेश का साथ
इसका भरपूर शक्ति कृपा शक्ति इसका अंदर में है। अभी ये प्रश्न आता है, यदि अगर जिसका श्रद्धा नहीं, इसको शुद्ध भक्ति नहीं है, इसको दीक्षा देना उचित नहीं है, निषेध है, और नाम अपराध का अंदर में जिसका श्रद्धा नहीं है उसको नाम उपदेश नहीं देना, ये अगर विचार है तो किसी को हरिनाम मिलने का कोई चांस ही नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है जहां गया उन लोगों का श्रद्धा नहीं है, श्रद्धा नहीं है लेकिन हरिनाम सुना है, हरिनाम सुना है, गाली नहीं दिया है, विरोध नहीं किया है, ध्यान दे, हरिनाम सुना है, विरोध नहीं किया है, गाली नहीं दिया है, आक्रमण नहीं किया है, लेकिन सुना है हरिनाम, सुना है। ये जो अश्रद्धावान व्यक्ति को हरिनाम उपदेश करना सख्त माना है, ये किसका लिए है? अगर हर कोई के लिए माना है तो फिर नित्यानंद और हरिदास ठाकुर को महाप्रभु जी ने क्यों भेजा? और हरिदास नित्यानंदो क्या महाप्रभु का आज्ञा का पालन किया सही ढंग से? तो फिर जगाई मादाई को देने क्यों गया? जगाई मादाई को हरिनाम बोलने क्यों गया? क्या नित्यानंद प्रभु शास्त्रों का खिलाफ काम किया? नहीं। इसका व्याख्या में आता है, सनातन गोस्वामी इसका खुलासा की, इसका खुलासा किया है, अशुद्धावान व्यक्ति तो जगत में भरपूर है, अशुद्धावान व्यक्ति तो जगत में भरपूर है, इसका इन लोगों का लिए ही तो हमारा नगर संकीर्तन, ये लोगों का लिए ही तो हम लोग का नगर संकीर्तन। तो फिर अगर सब अश्रद्धावान ये लोग हैं तो हरिनाम किसी को ना दे क्या? नहीं। इसका इनर मीनिंग है, इसका अंतर्निहित विचार ये है, तो हरिनाम तो हर कोई को बोलना जरूरी है। जारे देखो तारे कहो कृष्णो उपदेश, ये महाप्रभु जी ने खुद बताया, जारे देखो तारे कहो कृष्णो उपदेश, तो जारे देखो तारे को सब कोई का अंदर में क्या श्रद्धा है? तो मतलब महाप्रभु का विचार क्या? अगर श्रद्धा नहीं भी है फिर भी बोलना। और अगर किसी ने विरोध किया उसका अंदर में बिल्कुल श्रद्धा तो है ही नहीं। बहुत सारे आदमी ऐसा है, थोड़ा बहुत श्रद्धा है, बाकी आदमी के अंदर श्रद्धा नहीं है। बाकी ऐसा आदमी है श्रद्धा तो नहीं है, वो तो दूर की बात है, उल्टा खिलाफ है, तो विचार क्या बनेगा? जिसका अंदर में श्रद्धा नहीं है उसको ही तो हरिनाम उपदेश दिया जाए, हरिनाम का नाम का महिमा बताया जाए, तो फिर किसको बताया जाए? माने ये है, जिन्होंने हरिनाम का महिमा सुनने का बावजूद आपको गाली दिया, आक्रमण किया, जैसे गोपाल चक्रवर्ती, ये पखंडी है सप्तग्राम में जो पखंडी है, जे हरिदास ठाकुर का पास नाम का महिमा सुनने का बावजूद हरिदास ठाकुर के साथ बहस किया, गाली दिया, हरिदास ठाकुर को अपमान किया, यहाँ तक कह दिया कि हरिनाम के द्वारा अगर चरम मंगल हो सकता है तो अगर हो सकता है, हैं, ये प्रमाण करे, नहीं तो आपका नाक काट के इस सभा का अंदर आपको दिखाना है कि आपने गलती बोला है। तो फिर माने क्या होता है? जिसका अंदर में श्रद्धा है उसको तो हरिनाम बोलने का उपदेश करने का क्या, वो तो है ही है श्रद्धा, वो तो करेगा ही करेगा। फिर भी जिन लोगों का अंदर श्रद्धा नहीं है और विरोध भी नहीं करता, ये लोगों का हरिनाम उपदेश करना जरूर करना, अब बालिश है, जानता भी नहीं हरिनाम क्या है, इन लोगों को भी बोलना। लेकिन
जो लोग खिलाफ है ये लोगों को भी एक आध बार कह सकते हो, एक आध बार हरिनाम बोलो। जैसे नित्यानंद बाबू जगाई माधव को बोला, हे हरिनाम बोलो, हरे कृष्ण बोलो, ये बोलना। लेकिन जब विरोध करे, आक्रमण करे, तब नहीं बोलना, ये माने बैठता है। अशुद्धावान व्यक्ति को हरिनाम उपदेश नहीं करना, इसका माने ये है। ये एक आध बार कह के देखे कि वो विरोध कर रहा है, गाली दे रहा है, गुरु वैष्णव को अपमान कर रहा है, हरिनाम का अपमान, तो नहीं बोलना, उधर से चले जाना। ये माने हैं, ये माने हैं। तो हमारा गुरुवर्गो जो हजारों हजारों शिष्य बनाया, ये जो हजारों हजारों शिष्य बनाया, क्या सबको के अंदर में श्रद्धा है, श्रद्धा था? हरिभक्ति विलास में ये विचार है, जिसका अंदर में श्रद्धा बिल्कुल नहीं है, और गुरु शिष्यों का जो लक्षण है, गुरु शिष्य का जो जो लक्षण है, कई सारे लक्षण है, वो लक्षण अगर नहीं है तो इसको दीक्षा देना उचित नहीं है, दीक्षा देना उचित नहीं है। तो फिर क्या किया जाए? ऐसा आदमी का संख्या तो ज्यादा है, ऐसा आदमी का संख्या तो ज्यादा है ना, श्रद्धा तो है कि नहीं है, ऐसा तो विचार है, ऐसा तो विचार है, भागवत का विचार, भागवत जी महापुराण का विचार, भागवत जी महापुराण का विचार, और ये भागवत जी महापुराण का विचार का उपार आधारित शिला भक्तिविनोद ठाकुर का विचार है। क्या विचार है भक्तिविनोद ठाकुर का विचार? क्या है भक्तिविनोद ठाकुर का विचार? है अगर किसी का अंदर में आत्मजिज्ञासा, ध्यान दे इस बात पर, क्योंकि भक्तिविनोद ठाकुर जी ने खुल्लाम खुल्ला लिखा, खुल्लाम खुल्ला विचार कर दिया। भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बताया, भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बताया, अगर किसी का अंदर में आत्मजिज्ञासा का कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, आत्मजिज्ञासा पैदा हुई नहीं, ये लोगों को दीक्षा देना उचित नहीं है। जो लोग शुद्ध भक्ति का खिलाफ है, ये लोगों को दीक्षा देना उचित नहीं है। जो लोग गुरु वैष्णव का अपमान करने वाले हैं, मायावादी हैं, ये लोगों को दीक्षा देना उचित नहीं है। भक्तिविनोद ठाकुर जी ने कहा, लिखा है, अगर दे, अगर गुरु, अगर ये गुरु इन लोगों को दीक्षा दे, को संप्रदाय का हालत दिन पे दिन बिगड़ते चलेगा। भक्तिविनोद ठाकुर जी ने ये बात को खुलासा किया। अगर दे, जिसका अंदर में गुरु वैष्णव के श्रद्धा नहीं है, नाम का लिए, धाम का लिए, मायावादी है, ये लोगों को अगर दीक्षा दे दे, है कुत्ता बिल्ली का संख्या, कुत्ता बिल्ली का संख्या बढ़ाने के लिए, तो भक्तिविनोद ठाकुर जी ने लिखा है, तो ये लोग संप्रदाय का पूरा हालत बिगड़ के रखेगा, बिगड़ के रख दिया पूरा। जिसका अंदर में सेल्फ इंक्वायरी, आत्मजिज्ञासा उदय नहीं हुआ, वो क्यों आध्यात्मिक लाइन में आएगा? ये तो आएगा नहीं ना। जे लोग का अंदर में कोई सेल्फ इंक्वायरी, मैं कौन हूं, कहां से, कहां जाए, मिनिमम जो भागवत में लिखा हुआ है, जो अथो तो ब्रह्म जिज्ञासा वेदांत सूत्र में, अथा तो आत्मजिज्ञासा भागवत में वेदांत में, अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा, ये सारे शास्त्रों का अपमान है। जब तक ना हो वो दीक्षा क्यों लेगा, और लेके भी क्या क्या करेगा? जिसका अंदर में कोई चेष्टा ही नहीं है, आत्मजिज्ञासा का कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, जिसका अंदर में पूरा मेटेरियल है, पूरा उसका खानदान मेटेरियल है, ये लोग क्या करें, दीक्षा लेके क्या करें?
सिर्फ दिखाई नहीं, इसके बाद संन्यास ले लिया। भक्तिमय ठाकुर जी ने बताया अगर संसार अनित्य है, भक्तिमय ठाकुर जी ने बताया अगर संसार अनित्य है ये अनुभव करके आया है और हृदय से ये अनुभव बन के रहे, जिसका हृदय में बन के रहे उसका लिए ही संन्यास लेना जरूरी है। क्या संन्यास लेने का बाद आप विचार करने बैठोगे क्या स्त्री संग उचित नहीं है, ये करना उचित नहीं, ये फलाना करना उचित नहीं है, क्या ये समझोगे क्या? ये भी क्या ये टाइम है, दैट इज एप्रोप्रिएट टाइम फॉर यू टू थिंक? भक्तिमय ठाकुर जी ने बताया अरे जो लोग संन्यास लिया है ब्रह्मचारी हुआ है ये लोग तो विचार बना के आया है ना। भक्तिमय ठाकुर जी ने लिखा है अगर ये लोग त्यागी बन के आया है, ये लोग त्यागी बनने के लिए आया है सन्यासी ब्रह्मचारी, तो ये तो अंडरस्टूड, ये तो समझना चाहिए कि ये लोग घर से ही विचार पक्का करके आया है, क्योंकि अभी तक अट्रैक्शन है कामिनी कंचन के ऊपर, लड़की बाजी कर सब कुछ कर रहा है, ये लोग को सन्यास देगी क्या करे, ये तो हालत और बिगाड़ेगा। पूरा गुरुदेव का इंस्टीट्यूशन, गुरुदेव का ये संस्था है चूर चूर कर देगा, ये लोग चूर चूर कर देगा, खराब कर देगा। अपराकी तो गुरुदेव का संस्था तो रहेगा ही रहेगा, इस पे तो कोई गुंजाइश है नहीं, अपराकी तो भूमिका में गुरुदेव का संस्था है जिसमें एक आध आदमी रह सकता है जो गुरुजी का अनुकूल है, अनुकूल है, बाकी आदमी भक्तिमय ठाकुर कह रहे हैं अगर त्यागी बनने आया है तो त्यागी बनने आया है का मतलब हम ये समझ लेंगे, ये तो समझ लेंगे कि वो बनने आया है मतलब घर से इरादा पक्का करके आया है। अब संन्यास लेके ब्रह्मचारी होके फिर उल्टा पल्टा है स्त्री संगो आदि घटिया काम कर रहा है तो ये कैसे संभव है? संभव नहीं है। तो भक्तिमय ठाकुर का विचार है जो अगर आत्मजिज्ञासा जिसका अंदर में उदय नहीं हुई वो दिखा लेके क्या करेगा? दिखा तो वो लोग लेगा जे लोग ये जीवन जिंदगी अनित्य है, दो दिन का है, समझ के गुरु जी का चरण का आश्रय, नहीं तो आश्रय लेना ये बात बिना समझे अगर कोई दिखा ले ले तो कीर्तन का ये पद याद रखना, आश्रय लोहिया भजे तारे कृष्ण नहीं तजे आर सब मरे अकर। जो हजारों हजारों दिखा लेने का बहाना लेके आ रहा है ये लोग का आश्रय लेने का कोई सवाल ही नहीं है, ये लोग आश्रय लिया ही नहीं इसीलिए ये लोग का दिखा हुआ ही नहीं, ये लोग का दिखा हुआ ही नहीं। तब चीखो चिल्लो आंदोलन करो कुछ भी करो ले भक्तिमय ठाकुर प्रभुपाद ये विचार बताया। इसीलिए जो लोग आश्रय लेके गुरुचरण का आश्रय लेके भजन कर रहा है ये लोग का कोई समस्या नहीं है, क्योंकि गौरंग आपको खुद उसको प्रोटेक्ट, आश्रय लोहिया भजे तारे कृष्ण नहीं थे ये लोगों को कृष्ण छोड़ता नहीं है। लेकिन जो आश्रय लिया नहीं आर सब मरिया कारण, जो बाकी दुनिया है दिखा का बहाना बना के आश्रय लेने के वो तो आश्रय हुआ ही नहीं, बाकी दुनिया का आदमी उसका तो आश्रय है ही नहीं, आज जो दिखा बनाने का बहाना आया है उसका भी आश्रय है। तो जिन्होंने आश्रय नहीं लिया सब लोगों का लिए खतरा है। ये लोगों के लिए खतरा है, क्यों? ये लोग विनाशप्रत हो, आश्रय लिया बजे तारे कृष्ण नहीं दे आर सब मरे अकारण, मर जाता है। तो ये विचार जानना जरूरी है। भक्तिमय ठाकुर जी ने बताए अगर ये लोग दीक्षा का समय में जो लोग गुरु का काम कर रहे हैं, अगर दीक्षा देने का समय में ये सब विचार नहीं कर रहा है तो ये लोग समाज संसार को समाज संसार को उल्टा रास्ता दिखा रहा है।
जो लोग शुद्ध भक्ति किसको बोलता है, क्या शुद्ध भक्ति है, ये जानने के लिए कोई इच्छा ही नहीं है, जो जान नहीं पाता है और अपना विचार का ऊपर भरोसा करके जो आगे बढ़ना चाहता है, अमिश्रा अन एडल्टरेटेड अन एलॉयड शुद्ध भक्ति, जिसका हृदय में कभी तक उदय नहीं हुआ, जिसका अंदर में सद्धर्मों क्या चीज है, जो व्यक्ति सद्धर्मों जानने के लिए चेष्टा करता है वो सत्शिष्य, सत्शिष्य सद्धर्म जानने के लिए प्रयास प्रचेष्टा करता है, ये लोग ठीक है। बाकी लोग अगर उल्टा रास्ता में जा रहा है, ये लोगों को अगर भक्तिमय ठाकुर कह रहे हैं कोई विचार वर्जित अविचार का आधार पर, अविचार का आधार पर ये लोग जो मार्ग दिखाने का काम कर रहे हैं आचार्यों का काम, ये अविचार का आधार पर ये लोग नया एक रास्ता खोल देता है, अ लाइन ऑफ न्यू थॉट्स खोल देता है, और ओकांतिक हरिभक्ति ये लोग दावा करता है, लेकिन असली बात तो ये है ये धोखेबाज है। वस्तुतः ये लोग शुद्ध भक्ति के बारे में कुछ समझाए नहीं। जो रास्ता सच्चाई का ओर ले जाएगा, जो रास्ता सच्चाई का ओर ले जाएगा, ये वेद वेदांत उपनिषद पांचरात्रो एक में अनुमोदित, जरूर अनुमोदित है। क्यों? समृग श्रेयसाम हेतु पंथ संताप वर्जित अनवाप्त समम पूर्वे जेन संतो प्रतस्थिरे। सारे जगत का सत्यनाश हो रहा है, जो हो रहा है। तो फिर हमने विचार करके दिखाया है जे बहिर्मुख व्यक्ति मायावादी को तो नहीं देना है, मायावादी और नास्तिक इनको तो देना नहीं है, इनको तो देना नहीं है ना, इनका संग नहीं करना है। मायावादी और नास्तिक गणों का, नास्तिक व्यक्तियों का जो संग है, ये हर हालत में परित्याग करना जरूरी है। और शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का श्रद्धा का उदय नहीं हुई, ये लोगों को शिष्य करना जरूरी नहीं है। ध्यान दे इस बात पर, शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का श्रद्धा का उदय नहीं, अगर किसी का अंदर में गौरी मठ का विचार, गौर घाट का विचार, शुद्ध भक्ति विचार का थोड़ा श्रद्धा है, लेकिन अभी तक पूरा समय नहीं पाया, श्रद्धा है लेकिन पूरा जो विचार समय नहीं पाया, शुद्ध भक्ति करना जरूरी है ये समझा है। या तो ये भी हो सकता है पहले श्रद्धा नहीं था, किसी महाराज का साथ किसी वैष्णव का साथ संग होके इसका अंदर में श्रद्धा का उदय हुआ है, वो समझ पाया, जैसे सर्वम वर्तते जो बिल्कुल कोई श्रद्धा नहीं, लेकिन गौरंग आप संबंध में इसका शुद्ध भक्ति में विश्वास हुआ वाला। तो ऐसा किसी व्यक्ति को हमारा गुरुवर्ग अगर दिखा दे, इसमें कोई दोष तो है नहीं, श्रद्धा है, आया है पूरा श्रद्धा, आप समझा नहीं, तो इसीलिए दिखा दे। और भक्ति विनोद ठाकुर जी का कहना है, भक्ति विनोद ठाकुर जी का कहना है, शुद्ध भक्ति में जिसका, शुद्ध भक्ति में जिन लोगों को बिल्कुल श्रद्धा का उदय नहीं हो पाए, नहीं हुई, ऐसा मापिक व्यक्तियों को, ऐसा मापिक किसी को शिष्य नहीं करना। अगर जोर जबरदस्ती शिष्य करे, जो आजकल का हालत हो रहा है,
अगर जोर जबरदस्ती शिष्य करना शुरू कर दे टू इंक्रीज द नंबर नंबर ऑफ मंकी एंड डंकी, भक्ति में ठाकुर कह रहे शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का श्रद्धा का उदय अभी तक हुआ नहीं, ये लोग ऐसा मापिक व्यक्तियों को शिष्य बनाना उचित नहीं है। अगर जोर जबरदस्ती बनाए तो भक्ति संप्रदाय का हालत बिगड़ जाएगा, दूषित हो जाएगा, कंटामिनेटेड हो जाएगा। राक्षसों का संख्या, राक्षस दैत्य दानव राक्षस हरामखोर पखंडी का संख्या बढ़ते चलेगा, जो आजकल का हालत है, जो आजकल का हालत है। शुद्ध भक्ति में जो लोग का श्रद्धा का उदय नहीं हो पाया अभी तक, थोड़ा सा भी शुद्ध नहीं हो पाया, शुद्ध भक्ति के बारे में कम से कम समझे ये ठीक है, लेकिन पूरा नहीं समझ पाया ठीक है, गुरु वैष्णव का संग करते करते हो जाएगा। अगर कोई सिद्ध महात्मा है वो थोड़ी मेरा पास आएगा, वो तो सिद्ध महात्मा है, बद्धजीवी तो आएगा, तो बद्धजीवी का अंदर में तो डिफेक्ट्स तरह तरह का व्यासन दोष ये तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन कम से कम गुरु वैष्णव में विद्वेष नहीं है, शुद्ध भक्ति में इसका विद्वेष नहीं है, श्रद्धा है थोड़ा बहुत श्रद्धा है लेकिन परिपूर्ण रूप से नहीं है। तो शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का अंदर में श्रद्धा का बिल्कुल कोई उदय नहीं है, उल्टा है, खिलाफ है, शुद्ध गुरु वैष्णव का खिलाफ है, उसका सिद्धांतों के खिलाफ है, शुद्ध भक्ति का सिद्धांतों का खिलाफ है, ये लोगों को शिष्य बनाना उचित नहीं है। इसके द्वारा गुरुदेव पतित हो जाता है। अगर कोई गुरु का शिष्य, अगर गुरु वैष्णव का अपमान करना शुरू कर दे, उल्टा पलटा करना, सर उसके लिए जिम्मेवारी गुरुदेव है। तो भक्तिमय ठाकुर का विचार है जोर जबरदस्ती अगर जहां तहां जैसा तैसा, जोर जबरदस्ती जहां तहां जैसा तैसा व्यक्ति को अगर दीक्षा देना शुरू कर दे तो भक्ति संप्रदाय दूषित हो जाएगा, भक्ति संप्रदाय दूषित हो जाएगा। और मैंने जो थोड़ी देर पहले जो बताया था, जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, ये महाप्रभु का विचार है। इसमें गहरा रहस्य ये है, ध्यान दे, इसका अंदर में गहरा रहस्य ये है, ये महाप्रभु जी ने बताया। जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश, आमार आज्ञा गुरु भैया तारो ये, जारे देखो तारे कहो। अगर कोई ऐसा आदमी देखे उसके अंदर में श्रद्धा नहीं है तो महाप्रभु का कृपा का संचार है इसमें, ध्यान दे। ऐसा कई घटना है, बहुत सारे, ये चैतन्य भागवत में चैतन्य चैतन्य में नहीं है, लेकिन चैतन्य महाप्रभु का बारे में जो दूसरा किताब है गोस्वामी लोगों ने लिखा है ना, कवि कर्ण पुरखा चैतन्य चैतन्य तो महाकाव्यम, ये सब में है, प्रमाण है, मुरारी गुप्त का चोरछा में करछा में बहुत सारे ऐसा प्रमाण है जो जिसका अंदर में श्रद्धा का कोई क्वेश्चन ही नहीं है। महाप्रभु का दर्शन के द्वारा ना जाने कैसे हो गया, पागल हो गया, और वो आगे चल के इसका पत्नी आई, पत्नी का साथ दर्शन हुई और ये देखा भूतों का मापी के नित्य कर रहा, क्या बात है, ये पत्नी का अंदर में भी ये भूत घुस गया, मतलब इसको भी इनके अंदर भी भुक्ति। बहुत सारे ऐसा घटना, साधारण आदमी इसका अंदर में महाप्रभु जी ने दे दिया प्रेम। तो अमार आज्ञा गुरु भैया तारो ये देश तो है ही है, आज्ञा का साथ शक्ति का संचार है। मैंने कई बार हरिकथा में ऐसा चर्चा की, जो महाप्रभु का प्रचार का जो प्रसंग है इट इज अनयूजुअल, ये संभव नहीं है, किसी बाप का हिम्मत नहीं है, किसी बाप का हिम्मत नहीं, सार्वभौम भट्टाचार्य को किसी बाप का हिम्मत नहीं है कि सार्वभौम भट्टाचार्य को भक्त बना दे, किसी बाप का हिम्मत नहीं, पूरा पृथ्वी में ऐसा कोई पैदा नहीं हुआ था।
जो सर्वम भट्टाचार्य को एक इतना बड़ा भक्त बना दे, ये महाप्रभु जी ने किया। एक कृपा का चमत्कार है, ये शक्ति संचार है, देखा है लिखा है। जे महाप्रभु दक्षिण भारत में मल्टीपल वे, दक्षिण भारत में महाप्रभु का प्रचार जो है मल्टीपल वे, मतलब किसी एक को आदेश दिया और वो आगे चला किसी गांव पे जाके पांच आदमी का साथ मिला, उस पांच आदमी को हरिनाम बोला तो उसका पागल हो गया। ये पांच आदमी, ये पांच आदमी और सी प्रचार करना शुरू कर दिया, मल्टीपल वे, ये संभव नहीं, ये स्वाभाविक रूप में असंभव है। ये महाप्रभु का कृपा का चमत्कार है, ये कृपा का चमत्कार असंभव है। तो ये बात को हम साधारण यूजुअल रूल्स जो है इसमें इसको गिनती नहीं किया जा सकता है। द प्रोसीज्योर द प्रीचिंग प्रोसीज्योर द प्रीचिंग प्रोसीज्योर द प्रीचिंग प्रोसीज्योर एडॉप्टेड बाय गौरांग महाप्रभु वॉज रियली एक्सक्लूसिव अनयूजुअल इनकॉन्सिवेबल नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल, संभव नहीं। और इधर ये गौरांग महाप्रभु के विचार का आधार पर उल्टा विचार हमने सुना है, किसी ने बोल रहा है, ये बोला है महाप्रभु जी ने बोला है। अब महाप्रभु जी का विचार नरोत्तम ठाकुर जी ने लिखा है, ना भोजिते दय प्रेम धन, ध्यान देना इस बात पर, ना भोजिते, ना भोजिते दय प्रेम धन, अरे नहीं भजन करने से भी दे देता है प्रेम धन, नरोत्तम ठाकुर जी ने लिखा है। ना भोजिते मैंने भजन करने का पहले दे देता है प्रेम, लेकिन ये बात सच्चा है क्या? ये बात सच्चा है, अगर ये होता तो गौरांग महाप्रभु राय रामानंदो का साथ बैठ के बैठक करके हैं क्यों ऐसा बताया? साध्य वस्तु साधन बिना, साध्य वस्तु साधन बिना केहो नहीं पाए, कृपा करी कहो राय पावार उपाय। साध्य वस्तु कृष्ण प्रेम, साध्य वस्तु तो कृष्ण प्रेम है ना हमारा, साध्य वस्तु साधन बिना केहो नहीं पाए, बिना साधन कभी कोई प्राप्त नहीं कर सकता। साध्य वस्तु साधन बिना केहो नहीं पाए, कृपा करी कहो राय पावार उपाय, ये है यूजुअल रूल। महाप्रभु जी ने जो एक्सेप्शनल कुछ किया है, अनयूजुअल चमत्कार दिखाया है, ये इसी इधर गिनती में नहीं आएगा। इसीलिए नरोत्तम ठाकुर जी ने लिखा है, नाभोजितो दे प्रेम धन, महाप्रभु प्रकट लीला में ऐसा बहुत सारे लीला किया है, इसका पहले का सुकृति क्या है हम जानते नहीं, लेकिन देखा महाप्रभु का साथ मिलने का साथ साथ हाथी नित्य करना शुरू कर दिया, सिंह नित्य करना शुरू कर दिया, ये क्या बात है, हिरण हिरण नित्य करना शुरू कर दिया, ये एक्सेप्शनल केस है। नाभोजितो दय प्रेम धन, प्रताप प्रताप रुद्र का जितना सारे पत्नी हैं, प्रताप रुद्र राजा प्रताप रुद्र का जितना सारे पत्नियां, ये पत्नी सिर्फ गौरांग महाप्रभु को देखने के लिए दूर से, बहुत दूर से हाथी का ऊपर बैठी हुई है, सारे राजा का जितना सारे पत्नी, और गौरांग महाप्रभु जा रहा है, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे, ऐसा देख के, ऐसा देखने का साथ साथ ये पत्नियों का अंदर में न जाने कैसा भाव उदय, पागल बन गई, इसका बारे में तो लिखा है ना, इसका बारे में तो लिखा हुआ है ना, पत्रा पत्रो विचारानाम न कुरुते न स न स परम विक्षते दया देव विमर्शक न ही न वा काल प्रतीक्ष प्रभु शब्दो शवणे क्षण परमन ध्यान अधीन दुर्लभम दत्ते भक्ति रसम, ये बताया ना। और नरोत्तम ठाकुर अगर गलती बोला तो आप आके उसको रेक्टिफाई कर दो, अगर आपका विचार है ना तुम ठाकुर ऐसा बोला, ना भोजी तो वह प्रेम धन, ठीक है महा
नरोत्तम ठाकुर जी ने लिखा है, लेकिन हमने उदाहरण दिया, ये महाप्रभु का स्पेशल कृपा है जिस समय में महाप्रभु ऐसा। लेकिन यूजुअल नाम क्या है? नरोत्तम ठाकुर। इसी नरोत्तम ठाकुर, जो नरोत्तम ठाकुर के बारे में अभी आप कह रहे हो, जिस नरोत्तम ठाकुर के बारे में अभी आप कह रहे हो कि नरोत्तम ठाकुर जी ने लिखा है नाभुजिते दया प्रेम धन, हम वृंदावन में किसी सीनियर वैष्णव को ऐसा बोलते सुना है, मैं बड़ा दुखी हो गया। इतना साल गौड़ियामठ में रहा, ये समझा नहीं कुछ है, उल्टा बता रहे। अगर नरोत्तम ठाकुर का विचार ऐसा है तो वही नरोत्तम ठाकुर क्यों ऐसा लिखा है जे साधन साधन शरण लीला ताते ना करो हैला काय मोने करिया सुसार, एक ही तो है ना, वही नरोत्तम ठाकुर जी ने लिखा है ना। जो नरोत्तम ठाकुर जी ने लिखा है, जो नरोत्तम ठाकुर जी ने लिखा है नाभुजितो दय प्रेम धन, इसी नरोत्तम ठाकुर जी ने और लिखा है, देखो आगे चल के कीर्तन में लिखा हुआ है, साधन शरण लीला ताहते ना करो हैला काय मने कोरिया सुसार। क्यों लिखा है? अपना साधन भजन में अवहेलन, इग्नोर नहीं करना, अपना साधन शरण लीला ताहते ना करो हैला, मतलब नरोत्तम ठाकुर कह रहे हैं वेरी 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 केयरफुली यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर भजन वेरी वेरी सीरियसली। साधन शरण लीला ताहते ना करो हैला काय मने कोरिया सुसार, मतलब सुसार मतलब समाधान, मतलब गुरुचरण में आत्मे को समाहित करो, जितना सारे कामना वासना है व्यासन है उसको एलिमिनेट करो। ये काय मने कोरिया सुसार मतलब काय मने कोरिया सुसार मतलब आपका माइंड एंड बॉडी नाउ नॉट गोइंग टू डिस्टर्ब यू, आपका मन आपका शरीर आपका खिलाफ नहीं है, काय मने कोरिया सुसार। आई बात समझ में? तो नरोत्तम ठाकुर जी का बहुत सारे आदमी हैं, बड़ा बदमाश है ये लोग, तुलसीदास जी का दोहा का या कबीरदास जी का दोहा का आधा बताता है पूरा नहीं बताता है, इतना बदमाश है, हैं? आधा बताता है, बहुत चालू है और पूरा दुनिया को उल्टा रास्ता में चालित कर देता। माला जापे साला कौर जापे भाई, ये श्लोक का देखो, बहुत सारे श्लोक ऐसा है, इस श्लोकों का दुर्व्यवहार मिसयूज करके फायदा लेना चाहता है। भक्ति विनोद ठाकुर जी ने इसीलिए बताया, शुद्ध भक्ति में जिन लोगों का बिल्कुल श्रद्धा का उदय नहीं है, आस्था कॉन्फिडेंस नहीं है, बिल्कुल खिला, ये लोगों को शिष्य बनाना उचित नहीं है। अगर जोर जबरदस्ती आप शिष्य बनाने का कोशिश करो, अर्थात इफ़ यू लाइक टू इंक्रीज द नंबर ऑफ डांकी एंड मंकी, तो हमारा वैष्णव खानदान दूषित हो जाएगा और महारंभादी क्रिया का उद्योग भगवत भक्ति खत्म हो जाता है। महारंभादी क्रिया का उद्योग अगर करने जाओ तो भगवत भक्ति ह्रास हो जाता है, कम हो जाता है, इसीलिए यह परित्याग करना है। लेकिन अगर किसी ने कहे, जैसे एक बात को हम उठाएंगे, जैसे परम पूज्य माधव गोस्वामी महाराज गौर पूर्णिमा का, ये याद रखना, नेक्स्ट डे हम इसका ऊपर विचार करेंगे। शिला श्रीधर गोस्वामी महाराज, हमारा परम पूज्य श्रीधर गोस्वामी महाराज गौर पूर्णिमा का नेक्स्ट डे अर्थात जगन्नाथ मिश्र का आनंद उत्सव का दिन सारे गुरु भाइयों को भक्त लोगों को बुलाते थे। अब एक बड़ा धर्म सभा भी हुआ करता था,
हरि कथा कीर्तन, और इस समय सारे भक्तों आ चुका, हरि कथा हो रहा है, परम पूज्य माधव गोस्वामी महाराज लेट आए और इसी बात को लेकर किसी हमारा गुरुवर्ग ने हंसी उड़ाया। माधव गोस्वामी महाराज आके क्षमा मांगा, महाराज हम जल्दी आने वाला था लेकिन ये भक्तों लोग विदा हो रहा है गौर पूर्णिमा के बाद, सारे ये सब और हिसाब किताब मिटाने का भी चक्कर है, इसीलिए मैं थोड़ा देरी हो गया, क्षमा करे। और किसी एक गुरु भाई ने महाराज जी का हंसी उड़ाया। माधव गोस्वामी महाराज का सारे बड़े बड़े चीज है ये सब है। माधव गोस्वामी महाराज हर वक्त बड़े बड़े चीज करता है और करके फंस जाता है। और परम जो श्रीधर गोस्वामी महाराज जी ने बताया, श्रीधर गोस्वामी महाराज ने उत्तर दिया, महाराज जो आपका और हमारा लिए कठिन है ये माधव गोस्वामी के लिए एक नशी का बराबर, नशी मतलब स्नूप, जो नाकों में तंबाकू देता है ना, ये बताया श्रीधर गोस्वामी महाराज। बताया महाराज जो आपका और हमारा लिए बड़े कठिन है, माधव गोस्वामी महाराज का लिए एक नशी है, बच्चा कुछ नहीं है। जैसे एक हाथी का ऊपर है एक टन और दो टन वेट दे दो, कुछ भी नहीं है, लेकिन कोई सामान्य कोई पशु का ऊपर हिरण के ऊपर डाल दो, मर जाएगा। ये बताया, मतलब ये जो गौर किशोर बाबा जी महाराज के जो आदेश प्रभुपाद का ऊपर, किसी को शिष्य नहीं बनाना, कली का ब्रह्मांड में नहीं जाना और किसी का संग नहीं करना, ठीक है ना। और बाहरी विचार में प्रभुपाद जी ने जस्ट उल्टा किया, लेकिन विचार के अनुसार प्रभुपाद जी ने बताया हमने ठीक किया, जो गुरु जी ने बताया उसका पालन किया। मतलब अगर आप कहो जे भक्तिविनोद ठाकुर जी ने बताया मठ मंदिर दालान बारी ना करो प्रयास, मठ मंदिर दालान बारी ना करो प्रयास अगर कहे तो ये हमारे लिए एप्लीकेबल है, ये प्रभुपाद के लिए एप्लीकेबल नहीं है, प्रभुपाद के लिए एप्लीकेबल नहीं है। भागवत जी महापुरुष में लिखा हुआ है, भगवान श्री कृष्ण कह रहे हैं उद्धव जी को मन मंदिर करे द्विरम। तो इस विचार को लेकर आगे बढ़ेंगे, अभी समय खत्म और हर रोज इंटरनेट का प्रॉब्लम, मैं बहुत परेशान हूँ इस बात को लेकर, बड़ा कामादीनाम कतिन कतिधा पलिता दुर्निर्देशः तेषां जाता मयी न करुणा न त्रपा नोपशान्तिः वांछकल्पतरुष्य कृपासिन्धुभ्यो पतितानां पावन वैष्णवभ्यो नमो।